अस्सलामुअलैकुम जी। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत खुश होंगे, ठीक ठाक होंगे और आपका रमज़ान भी यकीनन बहुत ही अच्छा गुजर रहा होगा। जी, तो आज मैं लाई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी, बहुत इजी और बहुत क्विक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में ज़्यादातर घरों में सुबह नाश्ते में पराठे ही खाए जाते हैं और सहरी में तो यकीनन हर कोई पराठा ही खाता है। तो बहुत ही क्विक सी रेसिपी मैं लेकर आई हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलिएगा। और मज़े की बात, इससे कोई मेस क्रिएट नहीं होगा और 2 मिनटों में, चुटकियों में आपके पराठे तैयार हो जाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, हमने एक बाउल लेना है जिसमें हम डालेंगे 1 कप आटा। मैंने यहाँ पर प्लेन फ्लोर यानी कि मैदा यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई भी आटा यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप 2 चुटकी सॉल्ट ऐड कर देंगे और अब इसमें 1 कप पानी जाएगा। 1 कप ही हमने आटा लेना है और 1 कप ही पानी। अच्छा, इस स्टेज पर हमने 1 टेबल स्पून ऑयल जो है वो लाजमी ऐड करना है, इससे पराठे खस्ता और बहुत ही अच्छे बनते हैं। चले जी, तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बहुत ही अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो ये देखें जी, बैटर तैयार हो चुका है और बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। जिस हिसाब से मैंने आपको चीज़ें बताई हैं आप भी बिल्कुल वैसे ही डालिएगा, तो आपका भी बैटर बिल्कुल इसी तरह का बनेगा। पराठों का बैटर ना ज़्यादा पतला होता है और ना ज़्यादा थिक। अच्छा, यहाँ पर मैंने पैन को गर्म कर लिया है और उसमें थोड़ा सा घी डाल दिया है और अब मैं उसमें बैटर डालूँगी। और अब हम इस बैटर को इस तरह से फैला लेंगे और ख़्याल रहे कि पैन को आपने गोल गोल ही घुमाना है, ताकि आपका बैटर भी जो है वो इसी तरह गोल गोल घूमे और आपके पराठे ताकि गोल गोल बन सकें। क्योंकि देखिए ना, जिस तरफ आप घुमाएंगी उसी तरफ बैटर जाएगा, तो आप इक्वली हर तरफ घुमाएं ताकि हर तरफ बैटर जाए। और अगर फिर भी कोई कमी रह गई तो आप बाद में स्पैचुला या किसी भी चम्मच की मदद से उसको ठीक कर सकते हैं। ये देखें, अब पराठा पकना स्टार्ट हो चुका है, तो इसको एक साइड से पहले थोड़ा पकने देंगे, देन हम इसको फ्लिप करेंगे। जी, तो नीचे की तरफ से ये पक चुका है। अब मैं ऊपर की साइड पे थोड़ा सा घी या ऑयल डालूंगी और इसको फ्लिप कर लूँगी। इस तरह किसी भी चम्मच की मदद से इसको हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे ताकि इक्वली अच्छे से पराठा पक जाए। तो ये देखिए जी, इजी और क्विक सा पराठा तैयार हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लूँगी और इसी तरह बाकी सारे पराठे तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए जी, हमारे ज़बरदस्त से इजी और क्विक से पराठे तैयार हो चुके हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर जवाब हाँ में है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। जल्द आऊँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।